हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। तो फ्रेंड्स, संडे के एक नए टेक Q&A वीडियो में फिर से आपका एक बार बहुत बहुत स्वागत है। आज है संडे और संडे के इस वीडियो में मैं आप लोगों के कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के आंसर देता हूं, आपके कुछ डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करता हूं। तो चलिए करते हैं आज के क्वेश्चन आंसर शुरू। मेरा नाम है आसिफ और आप देख रहे हैं टेक्निकल शो टाइम। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर लेते हैं मोहम्मद इस्माइल जी का। ये लिखते हैं कि पाकिस्तान में LG 83C2 प्राइस 22K। तो मोहम्मद इस्माइल जी का कहना है कि LG का जो C2 OLED मॉडल है, जो कि 83 इंच का वेरिएंट है, वो पाकिस्तान में 22,000 रुपीज़ में मिल रहा है। तो ये काफ़ी अजीब बात है, क्योंकि 83C2 जो OLED मॉडल है इंडिया में करीब 7,20,000 या 7,25,000 रुपये के आसपास में मिल रहा है। तो पाकिस्तान में ये 22K में कैसे मिल रहा है, वो बात समझ में नहीं आ रही है। डेफिनेटली वहाँ पर ये फ्रॉड किया जा रहा होगा, क्योंकि इंडिया में जो प्राइस होता है उससे जस्ट डबल प्राइस पाकिस्तान में होता है। अगर इंडिया में कोई चीज़ 10,000 रुपये की है तो पाकिस्तान में 20,000 की होगी। इंडिया में अगर 50,000 की है तो पाकिस्तान में वो 1,00,000 रुपये की होगी। और यहाँ पर अगर 7 लाख रुपये का टीवी इंडिया में ये मिल रहा है तो पाकिस्तान में ये 14 लाख रुपये में मिलना चाहिए, लेकिन वहाँ पर ये 22,000 रुपये में मिल रहा है। तो या तो मोहम्मद इस्माइल जी ने लिखने में कोई गलती की है, या फिर डेफिनेटली वहाँ पर अगर इस तरीके का ये टीवी मिल रहा है तो कुछ ना कुछ फ्रॉड वहाँ पे ये किया जा रहा होगा। तो मोहम्मद इस्माइल जी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा सा वहाँ पर पता करें कि 22,000 रुपीज़ में ये कैसे मिल रहा है, क्योंकि पाकिस्तान में 22,000 रुपीज़ में LG का 32 इंच का टीवी मिलेगा और यहाँ पर ये बात हो रही है LG के 83 इंच C2 OLED टीवी की। तो कुछ ना कुछ डेफिनेटली ये वहाँ पर फ्रॉड होगा। तो प्लीज़ आप पता करिए और फिर मुझे बताइए। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं पंकज दयाल जी का। ये लिखते हैं कि सर, आई हैव सोनी X70 4K 55 इंच, इज दिस VA और IPS पैनल? पंकज दयाल जी, ऑफिशियली पैनल टाइप डिस्क्लोज नहीं किया गया है, लेकिन X70 4K मॉडल में IPS पैनल दिया गया है। काफ़ी लोगों ने ये टीवी परचेज किया है तो उन सभी में उनके IPS पैनल ही उन्हें मिला है। तो आप भी अपने टीवी का पैनल टाइप चेक कर लें कि IPS है या VA है। सिंपल तरीका यही है कि बिल्कुल साइड में खड़े होकर आप टीवी देखें। अगर कलर वगैरह आपको थोड़े डल नज़र आते हैं, वॉश आउट नज़र आते हैं, तो वो VA पैनल होगा, अदरवाइज़ वो IPS पैनल होगा। या फिर आप फिंगर स्लाइड करके भी पैनल पे देख सकते हैं। फिंगर स्लाइड करेंगे तो फिंगर के साथ साथ एक ब्लैक टेल बनती चली जाएगी। ब्लैक और ब्लू मिक्स करके कुछ ऐसा कलर होता है, तो वो टेल बनेगी। वहाँ पे लिक्विड सा थोड़ा ज़्यादा आपको दिखेगा। अगर VA पैनल होगा तो IPS में बहुत ही हल्की सी बनती है, VA पैनल में ज़्यादा बनती है। तो एक बार आप वो चेक कर लें, लेकिन डेफिनेटली उसमें IPS पैनल ही है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं गोपाल कृष्णा जी का। ये लिखते हैं कि सर, सोनी A7000 7.1.2 डॉल्बी एटमॉस साउंड बार कैसा है? क्या ये रियल डॉल्बी एटमॉस साउंड देता है? गोपाल कृष्णा जी, सोनी A7000 7.1.2 चैनल जो डॉल्बी एटमॉस साउंड बार है, ये काफ़ी बढ़िया साउंड बार है। डेफिनेटली इसमें काफ़ी बढ़िया डॉल्बी एटमॉस का इफेक्ट आपको सुनाई दे जाएगा। हालांकि जो और दूसरे ब्रांड के 5.1 चैनल या फिर 2.1 चैनल डॉल्बी एटमॉस साउंड बार आ रहे हैं तो उनमें उतना अच्छा इफेक्ट सुनाई नहीं देता है, लेकिन सोनी का पर्टिकुलर जो ये मॉडल है इसमें काफ़ी बढ़िया डॉल्बी एटमॉस का इफेक्ट आपको सुनाई देगा। हालांकि जो रियल 7.1.2 चैनल जो ऑडियो सिस्टम होता है, जिसका प्लेसमेंट पूरा किया जाता है कि 3 स्पीकर आगे 2 पीछे सीलिंग पे लेफ्ट राइट में, उसका जो पूरा प्लेसमेंट होता है, वो उसका जो सराउंड साउंड इफेक्ट होता है, उसका जो डॉल्बी एटमॉस इफेक्ट होता है, वो अलग ही लेवल पे होता है। लेकिन इसमें भी आपको काफ़ी अच्छा डॉल्बी एटमॉस का इफेक्ट सुनाई देगा। हालांकि ये जो साउंड बार है इसकी कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलग अलग वेरिएंट आते हैं। आई थिंक 1,25,000 रुपये से इसके फर्स्ट वाला जो वेरिएंट है उसका प्राइस शुरू होता है और ये 2-2.5 लाख रुपये तक जाता है। तो काफ़ी महंगा ये साउंड बार है। आप लेना चाहें, अगर आपका बजट है, तो डेफिनेटली आप ये बाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा, डेफिनेटली इसमें आपको काफ़ी बढ़िया डॉल्बी एटमॉस इफेक्ट सुनाई दे जाएगा। कोई जवाब ही नहीं है, कोई तोड़ ही नहीं है। सोनी की जो ऑडियो क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया है, जितने भी अदर ब्रांड्स आते हैं उनके कंपैरिजन में। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं योगेश रस्तोगी जी का। ये लिखते हैं कि सर, मैं एक प्रोजेक्टर लेने का सोच रहा हूँ, बट उसे बार बार क्लीन करना पड़ता है। ये सोचकर नहीं लेना चाहता। कुछ वीडियो देखा कि प्रोजेक्टर को क्लीन करना पड़ता है 1 मंथ में। व्हाट यू सजेस्ट सर? योगेश रस्तोगी जी, ऐसा नहीं है कि आपको हर महीने ही प्रोजेक्टर को क्लीन करना है। थोड़ा सा डिपेंड करता है कि आपने प्रोजेक्टर को कहाँ पे प्लेस किया हुआ है, उसके आसपास में डस्ट वगैरह तो ज़्यादा नहीं आती है। हालांकि जो प्रोजेक्टर होते हैं उसमें एक साइड में डस्ट फिल्टर होता है
और एक साइड से उसकी हीट निकलती है, तो जितनी भी वो फ़ैन बाहर से एयर को सक करता है वहाँ पे उसके साथ में डस्ट भी आती है। हालांकि डस्ट फिल्टर होता है वो काफ़ी हद तक डस्ट को वहीं पर रोक लेता है और अंदर नहीं जाने देता है, लेकिन फिर भी 1 महीने में तो नहीं, लेकिन हाँ 1 साल बाद या 7-8-6 महीने में आपको ज़रूर उसे क्लीन करना पड़ेगा। अब वो डिपेंड करता है कि आपके एरिया में डस्ट कितनी आती है। अगर ज़्यादा डस्ट वहाँ पर आती है तो हो सकता है कि आपको 3-4 महीने में ही वो क्लीन करना पड़े। अगर डस्ट वगैरह वहाँ पे कम आती है तो आपको क्लीन करने की ज़्यादा ज़रूरत उसे नहीं पड़ेगी। मेरे पास प्रोजेक्टर है, 2 साल होने को इसको आए हैं आई थिंक, और मैंने इसको एक ही बार क्लीन किया है। अभी भी इसमें कोई भी प्रॉब्लम ऐसी मुझे नहीं आई है। हल्की हल्की अभी डस्ट मुझे लग रही है कि यहाँ कहीं पर आई है इसके डिस्प्ले पे, तो किसी दिन मैं इसको खोल के क्लीन करने वाला हूँ। लेकिन ये गलत है कि 1 महीने में आपको साफ़ करना पड़ेगा, इतनी जल्दी आपको क्लीन करने की ज़रूरत इसे नहीं पड़ेगी। हालांकि साइड में इसका जो डस्ट फिल्टर लगा हुआ होता है तो उसको ज़रूर आप हफ्ते बाद या 10-15 दिन बाद आप उसको खोल के और उसको डस्ट वगैरह उसकी क्लीन करके फ़िल्टर को फिर लगा दें। तो आई थिंक जहाँ पर आपने ये देखा होगा तो वो डस्ट फिल्टर के बारे में आई थिंक उन्होंने बताया होगा कि हर मंथ में डस्ट फिल्टर क्लीन करना पड़ता है। पूरा प्रोजेक्टर खोलकर आपको क्लीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्टर के मॉडल हैं कि जिनको आपको पूरा खोलना भी नहीं पड़ता है। नीचे बॉटम साइड में एक होल दिया गया होता है, उस होल में से आप कोई भी जो कॉटन बड्स आती हैं उसको लेकर आप उसको वहीं से ही क्लीन कर सकते हैं। पूरा प्रोजेक्टर आपको खोलने की ज़रूरत उसमें आई थिंक नहीं पड़ती है। मेरे पास में जो ऑन 86 बेसिक प्रोजेक्टर है तो इसमें भी नीचे एक होल दिया गया है, उस होल से मैं कॉटन बड्स डालकर उसको क्लीन कर सकता हूँ। तो आप प्रोजेक्टर लेना चाहते हैं तो बिल्कुल आप ले सकते हैं, उसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं अरुण चौधरी जी का। ये लिखते हैं कि सर आई हैव ए 32 इंच LG स्मार्ट टीवी, इट्स हाफ डिस्प्ले इज नॉट वर्किंग, इफ आई परचेज ए प्रोजेक्टर कैन आई कनेक्ट माई LED TV टू प्रोजेक्टर एंड वॉच TV थ्रू प्रोजेक्टर ऑन द वॉल। तो अरुण चौधरी जी का आई थिंक यहाँ पर सोचना है कि इनके पास में LG का स्मार्ट टीवी जिसका डिस्प्ले हाफ ख़राब हो गया है, तो ये आई थिंक टीवी नहीं लेना चाहते हैं। तो ये सोच रहे हैं कि प्रोजेक्टर लेकर के हम LED TV को प्रोजेक्टर के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं, यानी कि टीवी से इनपुट लेकर बेसिकली और प्रोजेक्टर के थ्रू हम वॉल पे क्या देख सकते हैं। तो देखिए जो प्रोजेक्टर होते हैं उसमें जो HDMI पोर्ट दिया गया होता है तो वो इनपुट HDMI पोर्ट होता है, वो आउटपुट HDMI नहीं होता है। और LED TV में भी इनपुट HDMI होता है, आउट नहीं होता है। तो आप LED TV को बेसिकली प्रोजेक्टर से कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। अगर आपको प्रोजेक्टर के थ्रू देखना है तो फिर आपको जो फायर TV स्टिक आप ले सकते हैं, Mi Box 4K आप ले सकते हैं, जो कि HDMI आउट देते हैं, इनपुट नहीं देते हैं। तो प्रोजेक्टर और LED TV में दोनों में HDMI इन होता है, यानी कि इनपुट होता है, तो आप LED TV को प्रोजेक्टर के साथ में कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। बेसिकली टीवी का जो मदरबोर्ड है वहाँ से जो आउट जा रहा है तो वो डिस्प्ले को जा रहा है, जो टीवी में डिस्प्ले लगा हुआ है उसमें वो जा रहा है। तो अगर कोई ऐसा कन्वर्टर मिल जाए जो उस डिस्प्ले वाली केबल के थ्रू HDMI आउट अगर दे दे तो आई थिंक कनेक्ट किया जा सकता है। अब पता नहीं ऐसा कन्वर्टर कोई आता है या नहीं आता है, मैं भी ये सर्च करके देखूंगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग आपने ये क्वेश्चन किया है, तो इस पर मैं थोड़ा सा रिसर्च करूँगा कि क्या हम डिस्प्ले में से उस केबल को निकाल कर मदरबोर्ड में से और क्या हम कोई ऐसे कन्वर्टर में लगा सकते हैं जहाँ से HDMI आउट जाए और उसे हम प्रोजेक्टर में अपने लगा सकें। तो एक तरीके से आप LG का जो सॉफ्टवेयर है उसे आप प्रोजेक्टर में यूज़ कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा आइडिया हो सकता है, मैं भी इस पर कुछ रिसर्च ज़रूर करूँगा। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं नवीन पाठक जी का। ये लिखते हैं कि आसिफ भाई मैंने 65 सोनी X74K लिया है, 2 मंथ हुआ है। जब मैं टीवी ऑन करता हूं तो उसमें कुछ थोड़ी नॉइस होती है। मैंने सोनी को कंप्लेन किया, टेक्नीशियन ने विजिट किया, वो बोलते हैं कि ये नॉर्मल होता है, कोई नॉइस नहीं है, क्या करूं सर। नवीन पाठक जी, आप कैसी नॉइस हो रही है वो तो मुझे यहाँ पर आइडिया नहीं है कि नॉइस कितनी ज़्यादा है। हालांकि जब आप LED TV को कुछ टाइम ऑफ रहता है टीवी और उसके बाद जब आप उसे ऑन करते हैं तो थोड़ी सी नॉइस उसमें होती है। जैसे होता है ना, जब इलेक्ट्रिसिटी टीवी के अंदर जाती है, टीवी के मदरबोर्ड में टीवी के जो सारे कंपोनेंट्स लगे हुए हैं उनमें जब इलेक्ट्रिसिटी जाती है तो एक हल्की सी नॉइस वहाँ पे क्रिएट होती है, जो बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं होती है। बहुत ही अगर आप ध्यान से टीवी के पास खड़े होकर सुनेंगे तभी वो सुनाई देती है। तो अगर ऐसी नॉइस आ रही है कि बिल्कुल आपको हल्की सी है, टीवी के पास खड़े होकर ही सुनाई दे रही है, तो वो एग्जैक्टली नॉर्मल है, उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और आई थिंक अगर कोई मेजर प्रॉब्लम होती तो ज़रूर सोनी जो थे उसको, सोनी की टेक्नीशियन उसको नोटिस करता। तो मेरे टीवी में भी होती है, जितने भी टीवी हैं सभी में आपको थोड़ी बहुत नॉइस ज़रूर सुनाई देगी। हालांकि बहुत ही हल्की सी नॉइस होती है, बहुत ध्यान से आप सुनेंगे तभी वो सुनाई देगी। तो अगर ऐसी नॉइस है
तो घबराने वाली बात नहीं है, वो एकदम नॉर्मल है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं अमन जी का। ये लिखते हैं कि इन्फिनिक्स Y1 32 इंच कैसा है सर, 8999 लेना चाहिए कि नहीं। अमन जी, इन्फिनिक्स Y1 32 इंच टीवी अच्छा है और काफ़ी कम प्राइस में मिल रहा है, तो बिल्कुल आप ये टीवी ले सकते हैं। अगर आपका बजट 8-9 हज़ार रुपये तक है तो आप ये टीवी परचेज़ कर सकते हैं। अच्छा टीवी है। करीब 2 साल पहले इन्फिनिक्स का एक 43 इंच का 4K टीवी परचेज़ किया था मेरे भाई ने भी, मैंने ही उसको दिलवाया था। तो अभी वो ठीक चल रहा है, ऐसी उसमें अभी तक तो कोई प्रॉब्लम किसी तरीके की नहीं आई है। जबकि वो करीब आप मान कर चलिए 8-9 घंटे डेली वो टीवी चलता ही है। तो मतलब ठीक है टीवी, आप बिल्कुल ये टीवी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं हरीश्वर रेड्डी जी का। ये लिखते हैं कि हाय सर, प्लीज कंफर्म डज 2022 सोनी X80K हैज VA और IPS पैनल इन 50 इंच मॉडल। आई हेड 50 इंच हैज VA एंड अदर्स 43, 55, 65, 75 हैज IPS। हरीश्वर रेड्डी जी, डेफिनेटली जो 50 इंच वेरिएंट है X80K का, उसमें VA पैनल दिया गया है और बाकी जो मॉडल है उनमें IPS पैनल दिया गया है। तो ये बिल्कुल ठीक बात है। ऐसा अब तक जो टीवी मॉडल देखने को मिले हैं तो उनमें बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन अब कुछ भी कह नहीं सकते क्योंकि ब्रांड ने अभी भी कभी भी अपनी स्ट्रेटजी चेंज कर देते हैं। जैसे कि LG ने 2022 के मॉडल स्टार्ट में जब लॉन्च किए तो उनमें VA पैनल दिया था, फिर से उनमें IPS पैनल आया और उसके बाद फिर से जो न्यू मंथ में मैन्युफैक्चरिंग डेट के वेरिएंट आए तो उनमें फिर VA पैनल है। तो इनका बड़ा अजीब केस हो गया है इस टाइम। कुछ भी कह पाना इनके पैनल टाइप के बारे में मुश्किल हो गया है। लेकिन हाँ, अगर देखें तो X80K के सभी वेरिएंट में आपको IPS पैनल ही मिलता है। 50 इंच का जो वेरिएंट है उसमें VA पैनल ही मिलता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। आपका भी कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।